तो गाइस अभी अभी हमारी शॉप पे आया है जेब्रोनिका टावर होम थिएटर। तो गाइस इसको यहाँ पे क्या करते हैं, हम टेस्टिंग करेंगे कि आखिरकार इसमें प्रॉब्लम क्या है। अब हम क्या करते हैं, जो पीछे वाला आता है यानी कि ऑन ऑफ वाला यहाँ पे केबल आता है, उसको यहाँ पे हम लगाते हैं। लगाने के बाद हम चेक करेंगे कि आखिरकार इसमें प्रॉब्लम क्या है, यानी कि ऑन होता है नहीं होता, डिस्प्ले प्रॉब्लम है या आईसी प्रॉब्लम है, क्या है वो यहाँ पे हम प्रॉब्लम यहाँ पे चेक करेंगे लाइव प्रूफ के साथ। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने केबल लगा दिया है। केबल लगाने के बाद यहाँ पे मैं ऑन करता हूँ होम थिएटर को। तो गाइस यहाँ पे ऑन कर दिया, जिसमें देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पे ब्लू लाइट तो होती है और यहाँ पे डिस्प्ले भी आती है, लेकिन यहाँ पे देखोगे जिसमें यहाँ पे आवाज़ नहीं आती, यानी कि जो वॉइस होनी चाहिए वॉइस नहीं आती। तो उसमें क्या दिक्कत है वो यहाँ पे हम चेक करेंगे, लेकिन उसके पहले यहाँ पे मैं आपको एक रीज़न बता दूँ, यानी कि जब भी ऐसा प्रॉब्लम होता है तो आपको सर्किट में देखना चाहिए आईसी प्रॉब्लम है, या तो सर्किट में आपको देखना चाहिए यानी कि करंट सही तरीके से पहुँच पाती है नहीं पहुँच पाती, यानी कि वोल्टेज सही तरीके से आ रहा है नहीं आ रहा है, वो सब यहाँ पे हमको चेक करना पड़ेगा स्टेप बाय स्टेप। तो गाइस यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे ओपन कर दिया और यहाँ पे हम देखेंगे। पहले तो आपको क्या करना है, जब भी आप इस तरीके से चीज़ कोई भी ऐसी ओपन करते हो तो पहले आपको देख लेना, यानी कि पूरी की पूरी सर्किट में आपको देख लेना, यानी कि कोई कैपेसिटर, एमओवी, डायोड, आईसी, वो सभी यहाँ पे खराब हुआ है यानी टूटा हुआ है या नहीं हुआ, कॉइल देख लेनी यानी कि जल गई, वो सभी यहाँ पे आपको चेक कर लेना। अब यहाँ पे हम सही तरीके से रख देंगे और यहाँ पे देखेंगे स्टेप बाय स्टेप सभी पॉइंट यहाँ पे हम देखेंगे कि क्या खराबी है। तो गाइस यहाँ पे आप देखोगे जिसमें यहाँ पे सभी पॉइंट यहाँ पे अच्छे से है, यानी कि ये सर्किट में मुझे कोई भी ऐसा प्रॉब्लम नजर नहीं आ रहा है, इसलिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, दूसरी वाली सर्किट है वो यहाँ पे हम चेक करेंगे। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं इसके पास में भी यहाँ पे एक दूसरी वाली यहाँ पे सर्किट है, तो उसमें यहाँ पे आप देखोगे जिसमें यहाँ पे देख सकते हैं आईसी यहाँ पे टूटी हुई यहाँ पे मेरे को देखने को मिलती है। तो आईसी का तो प्रॉब्लम है ही, यानी कि मैं पास से बताता हूँ ताकि आपको पता चले कि आखिरकार मैं सच कह रहा हूँ या झूठ कह रहा हूँ। अब गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एरो भी दिखाई देता है, यानी कि किस जगह पे यहाँ पे आईसी हमारी टूटी हुई है, यानी कि ये आईसी आखिरकार क्यों टूटी, कौन सा प्रॉब्लम आगे हुआ, वो भी यहाँ पे हमको चेक करना पड़ेगा। पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसका वोल्टेज यहाँ पे चेक कर लेना है। तो गाइस यहाँ पे मैं वोल्टेज तो चेक कर लेता हूँ डायरेक्टली। डायरेक्टली वोल्टेज आप चेक कर सकते हैं, कोई ऐसी दिक्कत नहीं, मल्टीमीटर से आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे सही से वोल्टेज आता है तो आपको आईसी चेंज करके यहाँ पे आपको रिपेयर कर देना। तो गाइस मैंने वोल्टेज तो चेक कर लिया है, सही से वोल्टेज तो आ रहा है। तो गाइस यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आगे वाली जो यहाँ पे दूसरी यहाँ पे सर्किट है उसमें भी यहाँ पे देख लेता हूँ, यानी कि यहाँ पे कोई ऐसा टूटा हुआ है नहीं, वो यहाँ पे हम चेक करेंगे, यानी कि कैपेसिटर या तो एमओवी कोई ऐसी चीज यहाँ पे टूटी हुई है, लेकिन नहीं टूटी हुई, यानी कि अच्छे ही यहाँ पे देख सकते हैं। जूम करके यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से यहाँ पे हमारी सर्किट है। तो गाइस इस तरीके से पहले आपको देख लेना है, यानी कि सर्किट में कोई प्रॉब्लम है या नहीं, वो पहले आप चेक करें। मल्टीमीटर से फिर से आप चेक करें, लेकिन पहले आप देख लीजिए कि कोई ऐसा पार्ट टूटा हुआ है, उसकी वजह से ऐसा प्रॉब्लम हुआ है, वो पहले आपको चेक कर लेना है। इसके बाद ही यहाँ पे आपको इसको रिपेयर करना है। तो गाइस यहाँ पे मैंने पूरा का पूरा यहाँ पे होम थिएटर चेक कर लिया, यानी कि सभी सर्किट यहाँ पे मैंने चेक कर लिया। आईसी का ही प्रॉब्लम है, कुछ ऐसी आईसी होती है ज़्यादा गर्म हो जाने की वजह से भी टूट जाती है, ऐसा भी प्रॉब्लम होता है। तो गाइस इसी का भी रीज़न होता है, यानी कि वोल्टेज सही से आता है तो ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है मेरे ख्याल से। तो मैं क्या करता हूँ, जो यहाँ पे हमने आईसी है उसको यहाँ पे हम चेंज करते हैं। चेंज करने के बाद यहाँ पे हम दूसरी वाली यानी कि नई वाली आईसी हम लगाएँगे। लेकिन ख़ास बात आपको ये ध्यान रखना है, जब भी आप आईसी चेंज करते हो तो जो आईसी निकलती है उसी प्रकार की यहाँ पे आपको आईसी डालनी पड़ेगी, नहीं तो क्या होगा, दिक्कत होगी, प्रॉब्लम खड़ी होगी, यानी कि। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमने आईसी को यहाँ पे चेंज कर दिया। आपको सोल्डरिंग भी दिखाई देती है, यानी कि किस तरीके से यहाँ पे मैंने सोल्डर भी किया। तो गाइस इस तरीके से यहाँ पे मैंने नई आईसी तो यहाँ पे डाल दी, जो आपको लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पे दिखाता हूँ। आईसी चेंज जब भी यहाँ पे करते हो तो उसका पॉइंट आता है वो सही से होना चाहिए। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं, आपको लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पे दिखाई देता है कि किस तरीके से यहाँ पे पॉइंट रखा है, इनकी देख सकते हैं, एक यहाँ पे बाहर आता है तो ये दूसरा अंदर जाता है। इसी प्रकार से यहाँ पे आपको लगाना है, यानी कि सेमी आता है, कोई ऐसी दिक्कत नहीं, लेकिन जो यहाँ पे आईसी आपको देखने को मिलती है उसी प्रकार की यहाँ पे आपको आईसी लगानी होगी। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं, और सोल्डरिंग भी आपको इतनी बढ़िया से करना पड़ेगा, यानी कि कोई भी ऐसा वायर यहाँ पे टच ना हो, इनकी सोल्डरिंग टच ना हो, उसका भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। जब भी यहाँ पे लाइन भले ही एक में जाती हो, लेकिन यहाँ पे आपको इस बातों को ध्यान में रखना होगा। तो गाइस अब यहाँ पे मैं क्या कर देता हूँ, इसको यहाँ पे फिट कर देता हूँ। फिट करने के बाद यहाँ पे हम चेक करेंगे कि आखिरकार जो हमने आईसी चेंज की वो सही तरीके से काम करती है नहीं करती, यानी कि हमारा जो भी होम थिएटर है वो यहाँ पे काम करता है नहीं करता, बजता है नहीं बजता, वो यहाँ पे हम देखेंगे। तो गाइस यहाँ पे मैं क्या कर देता हूँ, फटाफट से इसको लगा देता हूँ। तो गाइस फटाफट से यहाँ पे मैंने फिट कर दिया। इसके बाद यहाँ पे जो केबल आती है उसको यहाँ पे हम इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में हम लगाएंगे, लेकिन खास बात आपको ये ध्यान रखना है कि होम थिएटर की जो स्विच होती है वो यहाँ पे ऑफ होना चाहिए, यानी कि ऑन नहीं होना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, कहीं कभार क्या होता है आईसी है वो फिर से उड़ जाती है, यानी कि टच रहता है, इसलिए यहाँ पे। तो गाइस इसलिए यहाँ पे आपको ध्यानपूर्वक रख के यहाँ पे आपको ऑन करना है। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमने ऑन कर दिया और यहाँ पे आप देखोगे जिसमें डिस्प्ले पहले तो नहीं आई थी
लेकिन अब आ गई। तो इसका रीज़न क्या था, जो यहाँ पे पीछे वाला केबल था वो यहाँ पे लूज़ होता था इसलिए यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं आगे भी यहाँ पे डिस्प्ले आ गई और यहाँ पे जो हमारी लाइट है ब्लू वो भी यहाँ पे जल और साउंड था वो भी यहाँ पे आपको सुनाई दिया, यानी कि किस तरीके से बजता है। तो गाइस यहाँ पे ये हमारा होम थिएटर बन के रेडी हो गया, यानी कि इसकी आईसी का प्रॉब्लम था वो यहाँ पे हमने रिपेयर कर दिया। तो गाइस इस तरीके से यहाँ पे आप अपने घर पे भी आईसी चेंज कर सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। अभी क्या होता था, हीटिंग की वजह से ये आईसी खराब हुई थी, वोल्टेज की वजह से यहाँ पे आईसी खराब नहीं हुई थी। इसलिए यहाँ पे मैंने क्या किया, इसको यहाँ पे चेंज कर दिया, यानी कि डायरेक्टली आईसी यहाँ पे हमने चेंज। गाइस इसी प्रकार से आप होम थिएटर हो, एलईडी टीवी हो या तो एलईडी बल्ब हो, फॉक्स लाइट हो, मिक्सचर हो, गीजर हो, कुछ भी आप रिपेयरिंग कर सकते हैं अपने घर पे। इसके लिए आपको कौन सी बात ध्यान में रखनी होगी, किस तरीके से प्रॉब्लम पता करना है और कैसे आप अपने घर पे ठीक कर सकते हैं, उसी के बारे में आप जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना होगा। हमारे चैनल पे आप देखोगे जिसमें कुछ ना कुछ आपको सीखने को मिलेगा, यानी कि जितने भी वीडियो मैंने अपलोड कर रखी उसमें से कोई ना कोई चीज़ आपको सीखने को मिलती होगी। तो गाइस मेरे चैनल से आप कुछ ना कुछ सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ताकि जितने भी यहाँ पे मैं वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक पहुंच पाए और घर पे ठीक कर सकते वो भी आसानी से। और यहाँ पे इतना ही नहीं, कोई भी ऐसा प्रॉब्लम है तो मेरे को कॉल भी कर सकते हैं या तो मेरे को कमेंट भी कर सकते हैं, ताकि मैं आपकी मदद भी कर सकूं। सो गाइस इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक आपका ख्याल रखें।